नमस्कार। आज हूँ अक्टोबर 3 तारीख शुक्रवार। मु आपणक नहीं आसी अमित ओडिया टीवी रे आज सकाल ताजा खबर। आसतु जानिबा आज खबर गुड़िक विषय। ओडिशा को 4601 कोटी टंका केंद्रीय टिकस हस्तांतर मिलुवा सूचना अनुसार आगामी पार्वण ऋतु को दृष्टि रखी केंद्र सरकार राज्यगुड़ी को पुंजी खर्च को त्वरान्वित करने एवं सेमानक विकास कल्याण संबंधी खर्च पर अर्थ जोगाइबा टिकस हस्तांतर एक अग्रिम किस्ती भाव राज्य सरकार मानक 1,01,603 कोटी टंकार अतिरिक्त टिकस हस्तांतर करिसेंती। परवर्ती खबर। गांधी जयंती कांग्रेस पदयात्रा आरंभ। मालकानगिरी आरंभ मयूरभंज जाए चलिबो। सूचना अनुसार पवित्र गांधी जयंती कांग्रेस नुआ संकल्प गांधी पथे ओडिशा पदयात्रा जरिए बीजेपी सरकार विरोध में लड़वा को अंटा भिड़ी दल। पीसीसी सभापति भक्त दास नेतृत्व में ओडिशार शेष सीमा मोटुमुगी पॉइंट डबल इंजन सरकार विरोध में युद्ध दे डाकरा देछि दल। वर्ष तमाम राज्यर विभिन्न अंचल में 6000 किलोमीटर जाए पदयात्रा करेंगे कांग्रेस कर्मी और नेता। परवर्ती खबर है पुलिस एसआई परीक्षा केलेंकारी को नहीं तेजिला राजनीति। सरकार को टार्गेट कला बीजेडी। मिलुवा सूचना अनुसार पुलिस एसआई परीक्षा केलेंकारी को नहीं तेजिला राजनीति। बड़ स्काम अभियोग आणिला बीजेडी। सांबादिक सम्मेलन करी दल कही मध्यप्रदेश व्यापक दुर्नीति परी ओडिशा रे दुर्नीति होछि। आगरू केबे ओडिशा रे एपरी होई नथिला। एहा 200 कोटी स्काम बोली कही बीजेडी। यार पायलट रखिंट आईन मंत्री कहते बीजेडी शासन समय विभिन्न पर्यायर प्रश्नपत्र लीक ठारू आरंभ कर नकली परीक्षार्थी धरा पड़ते। परवर्ती खबर है कोविड ड्यूटी करुवा समय प्राण हर कर्मचारी को परिवार को मिल 1 कोटी टंका। मिलता सूचना अनुसार कोविड-19 महामारी समय ड्यूटी रे प्राण हर कर्मचारी परिवार पाई दिल्लीर बीजेपी सरकार एक ऐतिहासिक निष्पत्ति नहीं। मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता कोविड ड्यूटी करुवा समय प्राण हराई कर्मचारी परिवार को खूब शीघ्र 1 कोटी टंकार अनुकंपा राशि प्रदान करा बोली घोषणा करिसेंती। परवर्ती खबर है सारा ओडिशा को वर्षा भय। पुरी जगतसिंहपुर को रेड वार्निंग। मिलता सूचना अनुसार पश्चिम केंद्र बंगोपसागर में सृष्टि होता लघुचाप अवपातर रूप नहीं सारी बेले यह अधिकरू अधिक घनीभूत हो गभीर अवपातर रूप नेउछि। विशाखापाटनारू 300 किलोमीटर और गोपालपुर ठारू 320 किलोमीटर दूर में रही समुद्र रे बल घटाई आगक बढ़ुछि अवपात। परवर्ती खबर है गजपति जिले में प्रबल वर्षा बन्या आशंका सहायता प्रदान पर मुख्यमंत्री निर्देश। मिलता सूचना अनुसार लघुचाप प्रभाव में राज्यर विभिन्न जिलागुड़िक लगाण वर्षा लगी रही। एही वर्ष रे गजपति जिलार विभिन्न नदी रे जलस्तर वृद्धि होई अनेक अंचल जलमग्न होबार आशंका देखा देइछि। मुख्यमंत्री श्री मोहन चरण माझी गजपति जिला परिस्थिति उपरे नजर रखिबा सहित स्थिति परखिबा और सहायता कार्य को त्वरान्वित करिया पई खनि और इस्पात मंत्री श्री विभूति जेना को मुख्यमंत्री गजपति जिला को पठाइछंती। परवर्ती खबर है अंत है 5 वर्षर अपेक्षा। चीन लोकों द्वार खोलिला भारत। पुणी आरंभ हो विमान सेवा। मिलता सूचना अनुसार भारत एवं चीन मध्य संपर्क स्वाभाविक करने दिगरे एक बड़ पदक्षेप नि उभय देशर बेसामरिक विमान चलाचल कर्तृपक्षों मध्य वैषयिक आलोचना पर सीधासलख विमान सेवा पुनः आरंभ करने एक चुक्ति होइछि। वैदेशिक मंत्रालयर एक विवृत्ति अनुसार भारत एवं चीन मध्य सीधासलख विमान सेवा 2025 अक्टोबर शेष सुधा पुनः आरंभ हो। परवर्ती खबर है दक्षिण ओडिशा रे भयंकर जलप्रलय। गजपति रे धसिला पहाड़ भासीगला पोल। सूचना अनुसार गजपति जिले में गतकाली दिन तमाम वर्षा जोगु विभिन्न स्थान में भूस्खलन होइछि। निखोज हो जाइछन्ति बाप पुओ। गजपति जिला रायगढ़ ब्लॉक फेकटा गाँ निकट में रास्ता भूस्खलन घटी। फेकटा गाँवर 70 वर्षीय कार्तिक सबर और पुओ राजीव सबर पत्ता मिलुनी। बाप पुओ माटी तले चापी होई रहितवा संदेह कर। परवर्ती खबर है वर्षा रे फसी महेंद्रगिरी उद्धार
ହେଲେ 15 ପର୍ଯ୍ୟଟକ। ମିଳିଥିବା ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଗଜପତି ଜିଲ୍ଲାର ମହେନ୍ଦ୍ରଗିରିରେ ପଶିଥିବା 30 ଜଣ ପର୍ଯ୍ୟଟକଙ୍କୁ ବନ ବିଭାଗ କର୍ମଚାରୀମାନେ ସୁରକ୍ଷିତ ଉଦ୍ଧାର କରିଛନ୍ତି। ସ୍ଥାନୀୟ ବ୍ଲକ ଉନ୍ନୟନ ଅଧିକାରୀ ଓ ପୁଲିସ ସହାୟତାରେ 30 ପର୍ଯ୍ୟଟକ ସୁରକ୍ଷିତ ଉଦ୍ଧାର ହୋଇଥିବା ନେଇ ବନ ବିଭାଗ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ଦଶହରା ଛୁଟି ଥିବାରୁ ପର୍ଯ୍ୟଟକମାନେ ଗଜପତି ଜିଲ୍ଲାର ପ୍ରସିଦ୍ଧ ପର୍ଯ୍ୟଟନସ୍ଥଳୀ ମହେନ୍ଦ୍ରଗିରିକୁ ବୁଲିବାକୁ ଯାଇଥିଲେ। ତେବେ ଲଘୁଚାପ ଜନିତ ବର୍ଷା ଯୋଗୁଁ 15 ଜଣ ପର୍ଯ୍ୟଟକ ଫସି ଯାଇଥିଲେ। ଭୂସ୍ଖଳନ ଓ ପାଣି ସୁଅ ଯୋଗୁଁ ଫସିଥିଲେ। ସମସ୍ତ ପର୍ଯ୍ୟଟକ କଟକ ଭୁବନେଶ୍ୱର ଅଞ୍ଚଳର ହୋଇଥିବା ସୂଚନା ରହିଛି। ଉଦ୍ଧାର ପରେ ପର୍ଯ୍ୟଟକମାନଙ୍କୁ ସୁରକ୍ଷିତ ସ୍ଥାନରେ ରଖାଯାଇଛି। ଆପଣମାନେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓଟି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବେ ଦେଖିଥିବାରୁ ଆପଣଙ୍କୁ ମୋର ବହୁତ ବହୁତ ଧନ୍ୟବାଦ।